इस वीडियो में दिखाएंगे होकीपो शू रैक मॉडल नंबर AR2936 का आसान असेंबली। बॉक्स में आपको ये पार्ट्स मिलेंगे: 2 स्टैंडिंग सपोर्ट, 3 शेल्फ, 12 हेक्स स्क्रू और 1 एलन की। अब आप एक स्टैंडिंग सपोर्ट को एक शेल्फ के साथ हेक्स स्क्रू से फिट करेंगे। अब इस शेल्फ के दूसरे साइड से दूसरा स्टैंडिंग सपोर्ट कनेक्ट करेंगे। इसी तरह आपको दूसरा और तीसरा शेल्फ भी कनेक्ट करना है। ये आपका होकीपो शू रैक रेडी है।